नमस्कार दोस्तों, आज हम फिर आपके सामने हैं एसओ कंपनी का ATA110U एम्पलीफायर लेकर के। और इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है। और देखिए, मैं आपको सुना दे रहा हूँ वॉल्यूम को बढ़ा करके, बेस ट्रेबल। इसमें कोई आवाज़ शो नहीं हो रहा है। और स्पीकर कई बार जोड़ चुका हूँ, इसमें कोई आवाज़ की संकेत नहीं मिल रहा है हमें। तो हम चेक करेंगे। देखिए, इसमें एम्पलीफायर पर भी अभी सामान इतना पुराना नहीं है। अभी एम्पलीफायर चमक रहा है, लग रहा है 2 साल का बाजा है ये। और मीटर को मैं सेट कर चुका हूँ वोल्टेज रेंज पर। और इसमें हम पहले वाला काम करेंगे। काला पोल को मैं ग्राउंड में लगा दे रहा हूँ और लाल पोल से मैं चेक करूँगा इसके एमीटर पे वोल्टेज कितना शो हो रहा है और बेस पे कितना शो हो रहा है, कलेक्टर पे कितना शो हो रहा है। देखिए, कलेक्टर पर थोड़ा शॉर्ट मार दिया। और यहाँ पर कलेक्टर पे 16 वोल्ट मैं देख रहा हूँ, 16.3। और फिर आगे मैं चेक कर रहा हूँ 16.3 कलेक्टर पे। और यहाँ भी 16.3। और लास्ट में यहाँ भी 16.3 वोल्टेज आ रहा है कलेक्टर पे। और अब हम इसके एमीटर पे चेक करेंगे कि एमीटर कितना आ रहा है। एमीटर पे वोल्टेज नहीं आना चाहिए। जब बाजा बजता है तो थोड़ा इसमें मिलता है वोल्टेज, लेकिन यहाँ पे कोई शो नहीं हो रहा है। देखिए, इसमें कुछ शो नहीं हो रहा है। और इसके मैं बेस पे चेक कर रहा हूँ तो बेस पे वो 11.76 ऐसे आ रहा है। यहाँ पे वोल्टेज 1 से ही अधिक कम वोल्टेज होना चाहिए, जिसे मान लीजिए 0.45-50 तक आना चाहिए। लेकिन यहाँ पे 12 वोल्ट करीब में आ जा रहा है वोल्टेज। यहाँ पे देखिए, हम चेक कर रहे हैं 15.8 वोल्टेज। हर जगह वोल्टेज यहाँ पे सही नहीं मिल रहा है। ये जितने ट्रांजिस्टर पीछे वाला है 30-55 का ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। और ये हल्के कंपनी का ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। और मैं आपको इसके पीछे करके दिखा दे रहा हूँ कि देखिए कि कौन से कंपनी लगा हुआ है। एमएल कंपनी का लगा हुआ है। और इसको भी निकाल दे रहा हूँ। और कवर मैं निकाल चुका हूँ। देखिए, एमएल कंपनी का लगा हुआ है। मैं इसको बाहर करूँगा सीधे। और अब मैं बाहर करने से पहले सारे पेज को मैं ढीला कर दे रहा हूँ ताकि जल्दी खुल जाएगा। तो देखिए, सारे पेज को मैं हल्का हल्का 1 चूड़ी 2 चूड़ी घुमा दे रहा हूँ ताकि यहाँ पेचकस के काम ना लगेगा ज़्यादा। और यहाँ पे मैं जल्दी खोल कर बाहर कर दूँगा इस ट्रांजिस्टर को। तो यहाँ पे ट्रांजिस्टर को पहले चेक कर लीजिए बढ़िया से, उसके बाद ही ट्रांजिस्टर लगाइए। मैं कई वीडियो बनाया है एम्पलीफायर पे, और आप वीडियो देख सकते हैं कि कितना वीडियो एम्पलीफायर पे बना हुआ है, सिर्फ एम्पलीफायर पे। और ये देखिए, मैं ट्रांजिस्टर को दिखा रहा हूँ कि कौन कंपनी का है। डीडी कंपनी का है। और ग्राहक बोला कि भाई मुझे सस्ते में काम चला दो, तो मैं सस्ते में काम चला दे रहा हूँ। और आगे बैठा भी है, देखिए। और वायर को मैं जोड़ूंगा अभी। पेज को मैं टाइट कर दे रहा हूँ। एक एक पेज को टाइट करना पड़ेगा। यदि आप ज़्यादा जानते होंगे तभी सब ट्रांजिस्टर के वायर छोड़ाइए, और नहीं तो आप नए हैं तो यदि सारे तार इकट्ठे खोल देंगे, बाहर कर देंगे, तो आप वायर को फिर जोड़ नहीं पाएंगे कि कौन सा वायर कहाँ पर लगा हुआ था। इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जो ट्रांजिस्टर निकालिए उसको वायर को पहले जोड़ लीजिए ताकि आपको काम करने में सुविधा अच्छा मिले। और यदि आप भूल गए तो फिर दिक्कत ही खड़ा होगा, समस्या ज़्यादा बढ़ जाएगी एम्पलीफायर बनाने में। क्योंकि एम्पलीफायर बनाने में थोड़ा ज़्यादा दिक्कत लगता है, थोड़ा मिस्टेक की वजह से एम्पलीफायर नहीं बजता है। पुराना वाला ट्रांजिस्टर मैं निकाल चुका हूँ और इसको मैं चेक करूँगा कि इसका कंटिन्यूटी कितना बता रहा है, ये शॉर्ट है कि कैसा है, अभी मालूम हो जाएगा। थोड़ा कैमरा सेट कर लिया। अब मैं चेक करूँगा। ये
ये शॉर्ट बता रहा है, ये ट्रांसफर बिल्कुल ख़राब हो चुका है ये। तो ये शॉर्ट बता रहा है, इसमें नंबर शो नहीं हो रहा है। और ये भी चेक कर रहा हूँ, ये पुराना वाला ट्रांसफर है जो इसमें से निकाला हूँ एम्पलीफायर से। ये दोनों साइड से लग रहा है शॉर्ट ही है, एक को छोड़ा हुआ है, एक और शॉर्ट बता रहा है। अब मैं इसको हटा दे रहा हूँ, इसको नमा दे रहा हूँ ताकि ये कहीं गिर जाएगा और पैर में चुभ न जाए। अब मैं दूसरा लगाऊंगा नया। थोड़ा वीडियो लंबा होगा, इससे कोई दिक्कत नहीं है। आप कोई काम फंस रहा है आपका, रुक रहा है काम, तो कमेंट कीजिए, मैं आपको एम्पलीफायर में ज़रूर बताऊंगा कि क्या समस्या है, कैसे सही होगा। मेरा वीडियो दिन में बनता है, रात में नहीं बना पाता हूँ। और यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा आवाज़ शोरगुल सुनाई देता है। और बेसिंग तार में जोड़ दे रहा हूँ, पीला तार है। अब रह गया सीधे तीसरे नंबर का, मैं निकाल रहा हूँ। वो भी निकल जाएगा, वो भी लग जाएगा तुरंत। एक एक ट्रांसफर को चेक करूँगा, फिर इसको मैं चेक कर रहा हूँ। लेफ्ट और राइट में जो चैनल होता है, तो राइट का चेक किया वो भी ख़राब था, लेफ्ट का चेक किया ये भी ख़राब है। फिर डीडी कंपनी का लगा रहा हूँ। ये सस्ते तो होते हैं लेकिन थोड़ा आवाज़ कम होता है। इस ट्रांसफर का यदि रकम लगाएंगे तो लगभग आपको 10 से 15 रुपये तक मिल जाएगा मार्केट में। अब ये मैं लास्ट ट्रांजिस्टर लगा रहा हूँ। तो ये इसको भी बाहर कर दे रहा हूँ। जितने ट्रांजिस्टर निकालिए सारे पिन को मोड़ दीजिए, पता ना कहाँ गिर जाए, सीधा गिरे उल्टा गिरे। यदि गलती से पैर पड़ गया तब तो बड़ा समस्या हो जाएगी। अब लास्ट वायर को मैं जोड़ दे रहा हूँ। जैसे आप निकालिए वैसे जोड़ दीजिए, इसमें कोई ज़्यादा समस्या नहीं है। एम्पलीफायर के ट्रांजिस्टर बदलने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है। बस वायर को सीखना है कि कहाँ पर कौन वायर कहाँ से जोड़ना है, कनेक्शन कहाँ से कहाँ तक गया है, और कोई दिक्कत नहीं है। और ट्रांजिस्टर को मैं सीधे लगा चुका हूँ, सारे ट्रांजिस्टर में लगा चुका हूँ। देखिए एक ही कंपनी का है सब। और ये है पुराना वाला। अब मैं इसको स्टार्ट करूँगा, इसमें लाइन दूंगा कि देखे कैसे बज रहा है ये।
आवाज़ बिल्कुल ठीक आ रहा है, कोई समस्या नहीं है। एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। ओके, थैंक्स वीडियो बनने के लिए। बाय।